अस्सलाम वालेकुम गाइस। असी आज बनावांगे चिकन और चावल। चिकन डाल के ये देखो, मैं अभी बना रही हूँ। बच्चों की फरमाइश है कि मम्मा चिकन डाल के चावल बना के दो। ये मैंने डाल दिया घी गर्म होगा तो हम लोग डालेंगे इसके अंदर प्याज और साथ साथ आप लोगों को दिखाएंगे किस किस को चावल पसंद है, आज खा लो। मौसम बहुत अच्छा है। बच्चों की फरमाइश थी कि मम्मा आज चिकन डाल के चावल बना के दें, तो मैंने कहा चलो ठीक है। बहुत अच्छा मौसम है। आप सुनाएं कैसे रहते हो, कमेंट करके बताया करो कहाँ कहाँ से आप लोग मुझे देख रहे हो। आप तो गाइस ये देखिए, मैंने हल्का ब्राउन किया है प्याज। अब मैं इसके अंदर डाल दूँगी लहसुन कटा हुआ और मिर्च सब कटी हुई, टमाटर। ये अपनी मर्जी है, जैसे मर्जी बना लो। तेज प्याज ब्राउन करना, हल्का ब्राउन करना। हल्का ब्राउन करोगे तो कभी ज़्यादा सूख कर बनेंगे चावल। अगर तेज करोगे तो वो भी अपनी मर्जी है। तो अपना जायका है, इसका अपना जायका है। और मैं अब धो लूँ चिकन, धो के तो फिर मैं डालती हूँ, आप लोगों को दिखाती हूँ। चिकन मैंने मंगवा लिया था, ये मैंने धो लिया, धो के अच्छे तरीके से साफ करके और ये मैंने डाल दिया चिकन में। और जैसे जैसे बनाऊंगी आप लोगों को दिखाऊंगी। आप लोग जितना क्या करें कमेंट करके बताया करें मेरी रेसिपी आपको कैसी लगती है। मेरे भाई हैं, मेरी बहनें हैं, सब देखते हैं। आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। देखा करें, गौर से देखा करें, कोई चीज़ मिस ना हो। तो गाइस ये देखिए, मैंने अच्छे तरीके से इसकी बुनाई कर रही हूँ। जैसे जैसे बुनाई होगी वैसे वैसे लुक इसकी अच्छी आएगी। माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत प्यारी है। आप भी बनाया करें, ट्राई किया करें। ये मैंने डाल दिया साबुत मसाला, गरम मसाला पिसा हुआ। थोड़ी रोटी होगी, मैंने साबुत कह दिया। ये मैंने डाल दी 2 चम्मच लाल मिर्च और ये मैंने डाल दिया नमक 1 चम्मच। आप उससे ज़रूरत डालिए, ज़्यादा ना कर लीजिए। तो ये मैंने डाल दी आधी चमची हल्दी। अब इसकी बुनाई करेंगे अच्छे तरीके से और फिर आपको साथ साथ दिखाएंगे कि पुलाव कैसा बन रहा है हमारा। बहुत प्यारा मसाला बन रहा है, बहुत प्यारी मजा आ रही है। आप भी ट्राई करें, आप कमेंट करके मुझे बताया करें आप लोगों को मेरी कुकिंग कैसी लग रही है, खाना कैसा लगता है। चावल मैंने पहले भिगो दिए थे, 1.5 कोला चावलों का था, तो मैं डालूँगी इसके अंदर 3 कोले पानी के। क्योंकि चावल मैंने बहुत देर से भिगोए हुए हैं। तो गाइस ये देखिए पानी उबल रहा है, मैं इसके अंदर डाल दूँगी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम चावल। और साथ साथ आप लोग देखें मैं कैसे बना रही हूँ, आप भी ट्राई करें। मैंने चावल डाल दिए हैं, अब साथ साथ दिखाएंगे आप लोगों को। इंशाल्लाह 15-20 मिनट लगेंगे, चावल बन जाएंगे हमारे। तो आप लोगों को दिखाएंगे, आप भी बनाएं। अगर कोई चीज़ मिस हो जाए तो आप कमेंट करके पूछ लिया करें, कोई बात नहीं। आप लोग कमेंट करते ही नहीं, कमेंट करके पूछा करें। मेरे इतने बहन भाई देखने वाले हैं, चाहत वाले हैं, प्यार वाले हैं। तो गाइस ये देखिए, मैंने पुलाव बना लिया माशाल्लाह। बहुत प्यारा खिला खिला सा बना, एक एक दाना आप लोगों को नज़र आ रहा होगा। बहुत अच्छे बने हैं, आप भी बनाए, ट्राई करें। अगर आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, कमेंट करके बताया करें और मेरे चैनल पे सब्सक्राइब किया करें। आगे दोस्तों को शेयर किया करें। अगली वीडियो तक अल्लाह हाफिज़।